दोस्तों, जानवरों को मशीनों में जोड़ने पर कैसे दिखते हैं आइए देखते हैं। तो सबसे पहले भालू को जोड़ते हैं जेसीबी मशीन में गेंडा को। तो गेंडा इस तरह दिखता है। उसके बाद भालू को मिक्सर मशीन में जोड़ने के बाद ये देखिए ऐसे दिखता है। उसके बाद हाथी को टावर मशीन में जोड़ने पर इस प्रकार से दिखता है। तो दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट करें। उसके बाद अजगर को जेसीबी में जोड़ने पर इस तरह दिखता है।